हेलो फ्रेंड, देखिए कितना पुराना मशीन है जो करीब 50 साल हो गया। आज इस वीडियो में दिखाया जाएगा कि पुराना मशीन कैसे रिपेयरिंग करते हैं। वीडियो को लास्ट तक बने रहें। देखिए फ्रेंड, कितने अच्छा लग रहा है देखकर मशीन। ऐसा लग रहा है कि न्यू कंपनी का है। और सब इस कंपनी का जो मशीन उसका लोगो भी देखिए लगा रहे हैं कितना अच्छे से। और मशीन देखने में एकदम न्यू कंडीशन में लग रही है। वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब शेयर जरूर करिएगा प्लीज़।